नमस्ते, आप सब का वेलकम है सिमरन की रसोई में आज उस वीडियो में मैं आपके साथ श्यायर करने आ जा रही हूँ हमारे सिंदी स्पेशल धागवारा मेया पटाटा हम इसे ऐसे बोलते हैं, अगर आपको नहीं समझ मैं है आपको इसका हिंदी बता देती हूँ, टिंडे आलू की सबजी हमारे सिंदियों में से बनाई जाती है और ये इतनी बड़िया लगती है, इसे हम खाते हैं खास करके चावल के साथ उसके लिए देखे आपको चाहिए दो टिंडे और दो कच्चे आलू दोनों को जो उपर का चिलका है वो आपको निकाल लेना है और मैंने पहले से टिंडे और आलू को अच्छे से वाश कर लिया था पानी की मदद से यहाँ पर आप देख सकते हैं, आलू मैंने मीडियम साइज के लिए अगर छोटे तो आप बड़े ले सकते हैं तो यह देखे आलू को भी हमें इस तरह से टुकडों में काट लेना है, जादा छोटे टुकडे भी नहीं, जादा बड़े भी नहीं इस तरह से काटना और यह जो टिंडा है उसे भी इस तरह से काटना है, हम टिंडे को सिंधी में मेया बोलते हैं अब देखे गयस कौन करके मैंने कोकर रख दिया है इसके अंदर में डाल रही हूँ तेल दो चमच जतना तेल डालना है जैसे ये गरम हो जाए न तो आदी छोटी चमच जीरा और तीन बारी कटियो एकदम बारी कटियो प्यास दो बारी कटी हरी मिर्ची अब इन सब को हमें लगबग दो से तीन मिनट तक प्यास को जादा लाल नहीं करना है बस हलका सा दीके इस तरह से लाल हो जाए न इसका कच्छा पंदूर हो जाए तब तक ही भूने अब इसके अंदर हमें डालना है आदी चमच लालमिश पाउडर और इसे और अच्छे से मिक्स करते होगे ए माटर का कच्छा पंदूर हो जाए उसके बाद अब इसके अंदर में डाल रही हूँ कटे हुए टिंडे और आलू ये सबजी इतनी बड़िया लगते है और हमारे सिंदियों में तो हर घर में ये बनती ही बनती है तो आप इसे ज़रूर ट्राय करना देखे टिंडे आलू क करेंगे फिर भी आप चाहेना तो नमक और मसाले आप अपने स्वाथ के अनुसार डाल सकते हैं देखे अच्छे से मिक्स कर लिया दो मिनिट तक ऐसे ही बूनना है उसके बाद पानी डालना पहले सी मत डालना नहीं तो सबजी का इतना अच्छा स्वाथ नहीं आएगा अब आप देख सकते हैं तेल पर कितनी बढ़िया हमारी सबजी आईए है बस थोड़ा सा गरम मसाला और धनिया के पते अच्छे से मिला ले और हमारी ये सिंदी स्पेशल धाग वारा मिया पटाटा बनकर तयार है ये टिंडे आलो की सबजी एक बार आप बनाईए चावल के ये रोटी के साथ आपको बहुत मज़ा आजाएगा खास करके हम तो इसे चावल के साथ खाते हैं तो मैं सज्जिस करूंगे कि आप भी उसके साथ इसे ट्राइ कीजे और हाँ इतने तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूले थांकियो फॉर बच्छा